हरे कृष्णा फ्रेंड्स, देखिए ये द लॉज ऑफ नेचर श्रील प्रभुपाद जी का एक बहुत ही सुंदर पुस्तक है। तो ये कर्मों के नियम ये पुस्तक हमें समझाता है। हरे कृष्णा के आचार्य श्रील प्रभुपाद जी, देखिए नीचे लिखा है, हिज डिवाइन ग्रेस AC भक्तिवेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद, फाउंडर आचार्य ऑफ द इंटरनेशनल सोसाइटी फॉर कृष्णा कॉन्शियसनेस। हरे कृष्णा के जो आचार्य है स्वामी श्रील प्रभुपाद जी ने अनेक ऐसे सुंदर ग्रंथ लिखे हैं। तो उसमें एक है द लॉज ऑफ नेचर। इसमें कर्मों का नियम बताया है, कर्मों के जो नियम हैं। तो हम इस बुक का ज़रा सा ओवरव्यू देखेंगे। देखिए इसमें इनफैलिबल जस्टिस लिखा है, द लॉज ऑफ नेचर इनफैलिबल जस्टिस, यानी ना कभी ना चुकने वाला न्याय, यानी भगवान का न्याय। लॉज ऑफ नेचर यानी कर्मों का जो नियम है वो कभी ना चुकने वाला न्याय है। तो यहाँ पे स्कॉलर्स इस पुस्तक की प्रशंसा करते हैं। डॉक्टर लॉरेंस शिन, प्रोफेसर ऑफ रिलीजन, ओबर्टिन कॉलेज, डॉक्टर HB कुलकर्णी, प्रोफेसर ऑफ इंग्लिश एंड फिलोसॉफी, उत्ताह स्टेट यूनिवर्सिटी, एंड डॉक्टर JV M चांस, चेयरमैन है डिपार्टमेंट ऑफ फिलोसॉफी एंड रिलीजन, फ्लोरिडा A&M यूनिवर्सिटी के। तो देखिए अभी इसका हम इंट्रोडक्शन देखते हैं, इसमें कंटेंट्स देखते हैं। तो इसमें 3 चैप्टर हैं। पहला चैप्टर है गॉड एंड द लॉ ऑफ कर्मा। उसमें बताया गया है कि कैसे ब्रेकिंग द बॉन्ड्स ऑफ कर्मा, कृष्णा द कंट्रोलर एंड ओनर ऑफ ऑल, गॉड एंड हिज एनर्जीज, द पोजीशन ऑफ कृष्णा, कृष्णा ए सीमिंग पैराडॉक्स, द लॉर्ड एंड हिज एनर्जी वन एंड डिफरेंट, कृष्णा द सुप्रीम प्योर बियॉन्ड द लिमिट्स ऑफ द बॉडी, स्पिरिचुअल एंड मटेरियल एजुकेशन, knowledge versus nations, the way of knowing God, beyond the white light of Brahman। तो चैप्टर 2 में बताया गया है बैड कर्मा, जो गलत कर्मा है, पाप कर्म है, वो बताया गया है। चैप्टर 3 में बताया गया है द पीस फार्मूला। ठीक है, बहुत ही सुंदर ये बुक है। हम ये बुक पढ़ेंगे अभी, द लॉज ऑफ नेचर, धीरे धीरे। तो इंट्रोडक्शन में प्रभुपाद जी बताते हैं कि मैन प्राइड्स हिमसेल्फ ऑन बीइंग अ क्रीचर ऑफ रीजन above the lowly beasts, yet it seems that when he applies his reason to unlocking the secrets of nature for his benefit, he sinks deeper and deeper into a quagmire of intractable problems. The internal combustion engine gets us where we are going faster, but also results in choking air pollution, the greenhouse effect, and a dangerous dependence on oil। तो हम कंटिन्यू करेंगे इस बुक का रीडिंग दोस्तों। हरे कृष्णा।